तो ट्रेन के गेट में जो पास वाली विंडो होती है उसमें ज्यादा रॉड लगी होती हैं। लेकिन ऐसा क्यों? बाकी विंडो में इतनी ज्यादा रॉड क्यों नहीं होती? सिर्फ उसी विंडो में इतनी ज्यादा रॉड क्यों लगाई जाती हैं? तो चलिए जानते हैं। देखिए, जब ट्रेन आउटर पर खड़ी रहती है तो सभी विंडो की ऊंचाई काफी ज्यादा होती है, इसलिए वहाँ से कोई भी बंदा खिड़की के अंदर हाथ नहीं डाल सकता। लेकिन गेट पर जो सीढ़ियाँ होती हैं उस पर चढ़कर कोई भी इंसान खिड़की तक पहुँच जाएगा और हाथ डालकर आपका सामान चोरी कर लेगा और आप सोते रह जाओगे। तो बस इसी चोरी से बचने के लिए गेट वाली विंडो पर ज्यादा रॉड लगा देते हैं, जिससे कोई भी बंदा सीढ़ी पर चढ़कर भी अपना हाथ विंडो के अंदर न डाल पाए। कुछ नया जाना हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना।